जैसा कि दोस्तों आप हमारे हाथ में देख रहे हैं, ये छोटा सा बॉक्स है लेकिन बहुत बड़ा काम करता है। देखने में छोटी सी पैकिंग, लेकिन ये बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों को दूर करता है मिनटों में। अब आप देखिए इस इंजेक्शन का नाम। ये आरिस्टो कंपनी का ब्रांड नेम है। मेगापेन नाम से बनाती है। इसमें एम्पिसिलिन 250, क्लाक्सासिलिन 250। ये बहुत ही सस्ता है। अगर आप फोड़ा, फुंसी, घाव, गले का इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन, इस तरह के इन्फेक्शन अगर ठीक नहीं हो रहे हैं तो दोस्तों हम आपको दिखाना चाहेंगे। ये इंजेक्शन हर मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल सकते हैं। मैं इसकी प्राइस नकदी से दिखाना चाहता हूँ। इसकी प्राइस है 30 रुपया 75 पैसा, जो कि हर मेडिकल स्टोर पे आसानी से उपलब्ध है। दोस्तों हम बताना चाहेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट। जिन गर्भवती औरतों को इस इंजेक्शन को बिना डॉक्टर की सलाह से नहीं लेना चाहिए, किडनी वाले रोगियों को इस इंजेक्शन को नहीं लेना चाहिए। इस इंजेक्शन से साइड इफ़ेक्ट सिर्फ इतना हो सकता है कि चकत्ते पड़ सकते हैं, स्वेलिंग आ सकती है। दोस्तों आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए, जिससे कि हमारा मोटिवेशन हो। मैं आपको हमेशा एक नई दवाइयों की जानकारी देता रहूं।